हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एसी टेक्निकल पीसी शॉप। फ्रेंड्स, आज अपन के पास ये एक कैसेट एसी का आउटडोर था 4 टन का। इसमें समस्या क्या आ रही थी कि ये इसका फेस किसी ने चेंज कर दिया था, इसी वजह से आउटडोर नहीं ऑन हो रहा था। जिसमें हमने ये फेस बारी बारी मिला के चेंज कर दिया। ये आउटडोर इस समय चालू हो गया है। अब मैं नीचे से ऑन करके आपको दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, मेरा आउटडोर ऑन हो चुका है। आप देख सकते हैं फ़ैन भी चल रहा है, ये वाला भी फ़ैन चल रहा है। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए बने रहें चैनल पे। वीडियो अगर पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।